بسم الله الرحمن الرحيم المؤمنين الذين قال الله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا الله ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى قيام يوم الدين أما بعد قال الحكيم في قرآن الكريم بسم الله الرحمن الرحيم فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما سورہ مبارکہ نساء کی آیت ہے. بسم اللہ اہل دقت، اہل ایمان، اہل ولا تشریف فرما ہے، خاص طور پر علماء کرام، عالم عالم ہوتا ہے، چاہے وہ کسی بھی مسلک کا ہو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ واہ واہ. علی والوں کا تو انداز ہی یہ ہونا چاہیے کہ اہل علم کا احترام کیا جائے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اس لیے کہ میرے مولا علی نے ارشاد فرمایا کہ اگر میرے لیے مسند قضاوت کو بچھا دیا جائے، لو سنیت لی الوسادہ لفتح تو اہل تورات بے توراتہم، سبحان اللہ، تو میں تورات والوں کا فیصلہ تورات کے مطابق کروں گا. واہلا انجیل بے انجیلہم، اور انجیل والوں کا فیصلہ انجیل کے مطابق کروں گا. سبحان اللہ، ماشاءاللہ. قرآن والوں کا فیصلہ قرآن کے مطابق کروں گا، اور انجیل پکار کے کہے گی جو فیصلہ علی کا ہے وہی میرا ہے. سبحان اللہ، نعرہ حیدری. یہ الفاظ مولا علی کے ہیں. توجہ میرے ساتھ ہے. بسم اللہ، بسم اللہ. یہ ترنم والے لوگ ختم ہو گئے تو یہ نثر میں بات ہو رہی ہے نا، آپ کو اتنا پتہ ہونا چاہیے، ٹھیک ہے؟ آئندہ اس کا خیال کریں، ہمیں کہنا نہ پڑے، ورنہ لوگ کہیں گے اخلاق ہی اچھا نہیں ہے، مولانا ممبر میں بیٹھ کے ہی ناراض ہو گئے. تو اتنا انہیں پتا ہونا چاہیے کہ کہاں کیا کرنا ہے. انہیں ایک سلوات پڑھنے ذرا نبی کی نام. اور یہ آپ کی تھوڑا خیال کریں، آئیں گا نظامت والے کے ہاتھ میں توجہ ہے آپ کے ساتھ. بسم اللہ، بسم اللہ. اب اسے بڑھا دیجئے، عنایت کیجئے، تھوڑا سا بڑھا دیجئے. مر محمد والے محمد صلوات. سے اچھی سلوات دیا کریں. مولا فرما رہے ہیں کہ تورات پکار کر کہے گی جو فیصلہ علی کا ہے وہی میرا ہے. تو علی والوں کا دروازہ تو انسانیت کی بنیاد پر سب کے لیے کھلا ہے. ویسے بھی ہم مجلس سے مسجد میں نہیں کرتے، ہم مجلسوں کے لیے امام بارگاہ بناتے ہیں، اس لیے کہ مسجد میں ہندو نہیں آ سکتا، عیسائی نہیں آ سکتا، یہودی نہیں آ سکتا. کل اگر ہندوؤں نے شکایت کر لی کہ یا اللہ ہم دین سمجھنے گئے تھے، مسلمان تو مسجد میں آنے نہیں دیتا تھا، جواب نہیں دے سکے گا. آپ جواب دیں گے، یہ حسین کا خیمہ ہے، ہر آنے والے حر کے لیے کھلا رہتا. سبحان اللہ. یہ تو بات ہوئی بے حیثیت انسانیت، یہ بات ہے ایک عمومی اور ایک انسانی قدروں کے مطابق. اور جہاں تک بات میرے محترم اور مکرم اور معظم جناب عبید الرحمن صاحب، حضرت مولانا قاری عطا المصطفیٰ صاحب، قاری رفاقت نور صاحب، تو یہ سنی ہمارے بھائی نہیں ہیں، ہماری جان. واہ
اس وقت جو شیعوں کے سب سے بڑے مفتی اعظم ہیں, میں آپ کی زبان میں بات کر رہا ہوں, کیا بات, ہم جسے مرجع تقلید کہتے ہیں, جی جی, مراجع تقلید میں پوری دنیا کا شیعہ جس کو کھڑے ہو کے سلام کرتا ہے وہ آیت اللہ سیستانی ہے, وہ آیت اللہ خامنہ ہی ہے. آیت اللہ سیستانی فرماتے ہیں سنیوں کو بھائی نہیں کہو, جان کہو. میں خود دو مرتبہ ان سے تنہائی کی رازدارانہ گفتگو مجھے توفیق ہوئی ہے, ماشاءاللہ ماشاءاللہ, دونوں مرتبہ انہوں نے مجھے تین تین نصیحتیں کی اور ورلڈ کو دیکھ رہے ہیں, عالمی سطح پہ مسائل پہ, تینوں دفعہ دونوں مرتبہ تین نصیحتوں میں مجھے ایک نصیحت کی تکرار کی. انہوں نے فرمایا کہ اہل سنت سے تمہارے تعلقات کیسے ہیں, میں نے بتایا ایسے ہیں, فرمانے لگے اور بہتر کرو, اور بہتر کرو, سنی اور شیعہ اسلام کے دو پر ہیں, جو اسلام پرواز کرتا ہے تو ان دو پروں سے پرواز کرتا ہے. یہ تو بعد میں مسئلہ حل ہوگا نا کہ ہاتھ کھولیں یا باندھیں, یہ تو بعد میں مسئلہ حل ہوگا کہ ہاتھ کھولیں یا باندھیں, دشمن ہاتھ کاٹنا چاہتا ہے. لہذا میں دعا گو ہوں اور دعا کا طالب ہوں, موجود علماء کرام اور جو اور تشریف فرمائے میرے سنی بھائی, اور میں بار بار کہہ چکا ہوں کہ میں خود شہنشاہ حسین نقوی سنی ہوں. بات تو مسئلہ سنی شیعہ کا ہے ہی نہیں, اب ویسے بھی مسلکوں کے نام تبدیل ہونے جا رہے ہیں. ہزار سال پہلے جو نام تھے وہ 600 سال پہلے نہیں تھے, جو 600 سال پہلے تھے وہ آج نہیں ہیں, آج کچھ اور نام ہیں, اب نام تبدیل ہونے جا رہے ہیں, اب دو ہی نام رہیں گے, حسینیت اور یزیدیت. صلوات ادا کریں, توجہات میرے ساتھ ہیں, آیت کا ترجمہ کروں, بسم اللہ, ارشاد ہو رہا ہے فلا وربک, تمہارے رب کی قسم. کون کہہ رہا ہے اور کس سے کہہ رہا ہے؟ اللہ کہہ رہا ہے اور نبی سے کہہ رہا ہے, مگر یہ لہجہ بتا رہا ہے جیسے عاشق معشوق سے کہہ رہا ہے. بھائی تھوڑی دیر کے لیے برداشت کیجئے گا, ایک لفظ سیاست کچھ ناکام سیاست دانوں نے بدنام کر دیا, پر ایک لفظ عشق کچھ ناکام عاشقوں نے بدنام کر دیا. عشق عشق تو عشق ہے, یہ جو مجازن اور حقیقتن اور مجازی اور حقیقی ہم عشق میں تقسیم کرتے ہیں نا گفتگو کو, یہ ہم نے اپنی تسلی کے لیے باتیں کی ہوئی ہیں, ورنہ عشق ایک ہی ہے. وہ عشق ہی کیا جس میں معشوق سے نفرت شروع ہو جائے؟ وہ عشق ہے ہی کب کہ جس میں معشوق کو پا لینے کے بعد عشق تمام ہو جائے؟ وہ عشق ہے ہی کہاں کہ جس میں معشوق کو زوال ہو جائے اور معشوق کا حسن ختم ہو جائے؟ ہم اس معشوق سے جڑنا چاہتے ہیں جس سورج کو کبھی غروب نہیں ہے. اس کائنات میں اگر عشق کا مفہوم سمجھنا ہے تو پھر ہمیں قرآن پڑھنا ہوگا. قرآن عاشق اور معشوق کی گفتگو کو کہا جاتا ہے. یہ طے کرنا مشکل ہے کہ عاشق کون ہے اور معشوق کون ہے. میں لمبی گفتگو کرنے کے بجائے اگر ایک جملے میں کہہ دوں کہ جب یہ احمد ہوتے ہیں تو عاشق ہوتے ہیں, جب محمد ہوتے ہیں تو معشوق ہوتے ہیں. سبحان اللہ. ایک جوان میرے پاس ایک آیت لے کر آ گیا, سورہ کہف کی آخری آیت ہے, علماء کرام بہتر جانتے ہیں. کہنے لگا اللہ نے قرآن میں نبی کو کہا ہے وہ تمہاری طرح بشر ہے. میں نے کہا نہیں کہا. کہا سورہ کہف کی 110 آیت. میں نے کہا نہیں کہا. قرآن کھول کر کہنے لگا پڑھیے کیا لکھا ہوا ہے. میں نے کہا اللہ نے نہیں کہا. کہنے لگا مولانا میں آپ کے سامنے آیت رکھ رہا ہوں اور آپ کہہ رہے ہیں کہ اللہ نے نہیں کہا. میں نے کہا پڑھو, اللہ نے کب کہا ہے میں تمہارا نبی ہمارا نبی تمہاری طرح بشر ہے؟ اللہ نے نہیں کہا. کہا قل انما انا بشر مثلکم, اے میرے نبی تم کہہ دو میں تمہاری طرح بشر ہوں. اللہ نے کہا کہا ہے؟ واہ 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 واہ,
अगर अब तक ये बात रोशन कोई होता है किसी किसी को हलक से देर से उतरती है तो मैं आवामी खतीब हूँ, हलक से उतारना। मैं इंजीनियर भाई मोहम्मद अली की तरह फक्की तो देता नहीं मगर हलक से उतारने का हुनर मुझे भी आता है। कुरान में एक आयत नहीं है जो कलाम किसी और का था, अल्लाह को अच्छा लगा कुरान बना दिया। अभी मेरे मौलाना मुझसे पहले एक आयत की तिलावत कर रहे थे, वो मुबशरन बे रसूलिन, वो आयत लेता ये आयत लेता, वो मुबशरन बे रसूलिन याती मिन बादी इस्मुहु अहमद, मैं तुम्हें बशारत देता हूँ एक रसूल की जो मेरे बाद आएगा जिसका नाम अहमद है। ये अल्फाज अल्लाह के नहीं है, ये हजरत ईसा के लफ्ज हैं जो कुरान बन गया। हजरत यहिया और हजरत ईसा क्या फरमा रहे हैं, अस्सलाम अलैया यौम वलिदतु व यौम अमूतु, मेरे रोजे विलादत पे सलाम। किसी में जुर्रत है कि कहे कि अल्लाह ने कहा है? अल्लाह का कोई रोजे विलादत है? अल्लाह लम यलिद व लम यूलद है, बेशक बेशक। अल्लाह क्या कह रहा है मेरे रोजे विलादत पे सलाम के? अल्लाह कह रहा है। मुमकिन है कोई कहे मौलाना कुरान है, अल्लाह कह रहा है? अल्लाह नहीं कह रहा, अल्फाज यहिया और ईसा के हैं, अल्लाह ने कुरान बना दिए। ये कोई पहली दफा नहीं हो रहा कि अल्फाज किसी और के हों और कुरान बन जाए, मगर ढूंढना होगा वो आदमी कितना बड़ा है जिसके अल्फाज कुरान बन जाते हो। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पहली मर्तबा अबू तालिब ने कहा था। सलावात पढ़े मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्फाज इतने हसीन थे कि कुरान बन गए। ये अल्लाह ने कब कहा है कि मेरा नबी तुम्हारी तरह बशर है? अल्लाह कह रहा है कुल इन्नमा अना बशरुम मिथलुकुम, तुम कह दो मैं तुम्हारी तरह बशर हूं। नबी ने कहा है कि मैं तुम्हारी तरह बशर हूं। मैं इस मिंबर पे बैठकर अगर कह दूं मैं शहंशाह हुसैन नकवी जाहिल हूं, और एक दफा भी नहीं छह दफा कह दूं, और महफिल के बाद ये जवान बाहर, ये बच्चा बाहर निकले और कोई पूछे बेटा कहाँ गए थे, कहा महफिल मीलाद मुस्तफा था, कहा कौन पढ़ रहा था वहां, कहा मौलाना जाहिल, तो वो कहेंगे बेटा मौलाना थे तो जाहिल नहीं थे, जाहिल थे तो मौलाना नहीं थे। और ये जवान कहे, ये बच्चा कहे कि मैं क्या करूं हुजूर, वो तो खुद कह रहे थे कि मैं जाहिल हूं। वो कहे अच्छा वो खुद कह रहे थे कि हाँ, वो मेंबर पे बैठ के उन्होंने एक दफा थोड़ी कहा, छह दफा कहा मैं जाहिल हूं। कहा बेटा खबरदार, अगर वो खुद कह रहे थे तो तुम नहीं कहो, और अगर यही कि शहनशाह हुसैन नकवी जाहिल है, आयतुल्लाह सिस्तानी लिखकर भेज दें, आयतुल्लाह खामनाई लिखकर भेज दें कि शहनशाह हुसैन नकवी जाहिल है, तो यही सनद बन जाएगी। मैं कहूंगा तो इनके सारी, मेरा बड़ा कहेगा तो सनद। ऐ मेरे नबी तुम कह दो, मैं कहूंगा तो सनद बन जाएगा। लोग इनके सारी देखेंगे, खाकसारी देखेंगे, और या अल्लाह तूने क्या कहा है अपने नबी को। तवज्जो, मैं सुन्नी शिया मजमे से बात करते हुए इफ्तखार महसूस कर रहा हूं। कायदा मौला नबी ने दिया है कि अल्लाह के बारे में बात करो तो या मुझसे पूछो या अली से पूछो। अगर अल्लाह को समझना है, पहचानना है, तो या मैं मोहम्मद बताऊंगा या अली बताएगा। हदीस सुना जा रहा हूं सरकारे दो जहां की, फरमाया अगर मुझे कोई जानना चाहता है तो अल्लाह समझाएगा कि मैं क्या हूं या अली समझाएगा, और अगर अली की मारिफत चाहिए तो अल्लाह से पूछो या मुझसे पूछो। अब हदीस सुने, मा अरफ अल्लाह इल्ला अना व अली, नबी के अल्फाज। आज जमाना बड़ा आसान है, मेरे अरबी के अल्फाज आप सर्चिंग पे डाल दीजिए, यूट्यूब पर गूगल पे डाल दीजिए, आपको हदीस के सारे हवाले निकल आएंगे। यानी अभी वाली बहस तो रही नहीं कि हदीस कहाँ है और कहाँ मिलेगी, आप अरबी का एक लफ्ज भी देख लीजिए और उसको जाकर सर्चिंग पे डाल दीजिए, आपको कंप्यूटर बता देगा कि हदीस किन किन किताबों में मौजूद है। मारफ अल्लाह इल्ला अना व अली, अल्लाह को कोई जान ही नहीं सकता सिवाय मेरे और अली। मारफनी इल्लल्लाह व अली, और मुझे कोई नहीं पहचान सकता सिवाय अल्लाह के और अली। मारफा अलियन इल्लल्लाह व अना, और अली को कोई नहीं पहचान सकता सिवाय अल्लाह के और मेरे। तो अगर हमें अल्लाह की मारिफत हासिल करनी है तो नबी बताएंगे। लिहाजा अल्लाह ने नहीं कहा हो अल्लाह अहद, वो अल्लाह अहद है, कहा कुल हो अल्लाह, तुम कहो कि वो अल्लाह अहद है। हमें अल्लाह भी चाहिए तो मुस्तफा का अल्लाह चाहिए। अगर सरकार के बगैर अल्लाह मानेंगे ना, तो हमसे पहले वाले अल्लाह मानने में गनी थे।
365 अल्लाह तो पहले ही मानते थे, नबी ने कब कहा कि मेरा अल्लाह मानो, मान लेते एक और 366 हो जाते, मगर ये कहा पहले सारे इलाहों का इनकार करो, अल्लाह भी वो मानो जो मुस्तफा समझाए। और जब अली मौला से पूछा कि अल्लाह क्या है और कैसा है तो फरमाया कफा भी इद्दा अन अकूना लका अब्दा, सुभान अल्लाह, या अल्लाह मुझ अली की सबसे बड़ी इज्जत ये है कि मैं तेरा बंदा हूं। मौला अली के मुनाजात के जुमले, इलाही कफा भी इद्दा अन अकूना लका अब्दा, या अल्लाह मुझ अली की सबसे बड़ी इज्जत ये है कि मैं तेरा बंदा हूं। वा इलाही कफा भी फखरा अन तकून अली रब्बा, और अली का सबसे बड़ा फख्र यह है कि तू अली का रब है। जियो, जियो। बाद वाला जुमला सुने, इलाही अंता कमा ओहेब फजअलनी कमा तोहेब, या अल्लाह मुझे ऐसा बंदा बना दे जैसा तू चाहता है। अब ये तीन जुमले मौला अली के मफहूमन तकरार हुए अंबिया की मुनाजात में भी, मफहूमन औलिया इलाही की मुनाजात में ये तीन जुमले अली के तकरार हुए हैं, मफहूम तकरार हुआ है, लफ्ज ये नहीं तकरार हुआ, लफ्ज तो अली के हैं ये, मतलब ये तकरार हुआ है, लेकिन एक जुमला अली का ऐसा है तवज्जो जो अली के अलावा किसी ने नहीं कहा, और वो जुमला ये है, इलाही अंता कमा ओहिब, तू ऐसा ही है जैसा मैं चाहता था। अली बताएंगे कि सिफात इलाहिया क्या है, अली जाते परवरदिगार की मारिफत करवाएंगे। लिहाजा नहजुल बलागा का पहला खुतबा अकीदा तौहीद पर है। अपनी जूती में टांका लगा रहे हैं मौला अली बैठे हुए, अपने हाथ से करते थे काम। दो सहाबा किराम मोहतरम शख्सियात बराबर में बैठी थी, आपस में बात कर रही थी, करीब बैठी, एक ने दूसरे से कहा कि खिताब करना बहुत मुश्किल है, नसर, ये नज्म वाले लोग थे, अरब जो लोग थे ना, ये नज्म में बात करते, शायरी में बात करते थे, नसरी खिताबत के बानी भी अली है जी, तो ये नसर में बात करना और वो भी फसाहत और बलागत के साथ, तो आपस में बात करने लगे और लगता ऐसा है जैसे अली को कुछ सुनाना और कहना चाहते थे। कहा नसर में खिताब करना बहुत मुश्किल है, और अगर कोई खिताब करे ऐसा जिस खिताब में अलिफ का इस्तेमाल ना हो, यानी कोई ऐसा लफ्ज ना हो जिसमें अलिफ आ रहा हो। अभी मैं इतनी 5-8 मिनट बोल चुका हूं आपके पास सामने, आप इसके खिताब को निकालेंगे, 50 अलिफ आ चुके होंगे। कहा कि खिताब करना मुश्किल है और फिर अगर कोई खिताब करे जिसमें अलिफ ही ना आता हो। मौला मुस्कुराए और देख के फरमाया ये अली के लिए आसान है। 932 या 34 अल्फाज हैं जो अली मौला ने उस खुतबे में, और फौरन बोले फिर हजरत फरमाया सुनो मैं बोलता हूँ, तुम देखते जाओ अलीफ आ रहा है या नहीं आ रहा। हम मौला अली फिल बदी खिताब कर रहे हैं और असहाब सुन रहे हैं, बगैर अलिफ का खुतबा अली का 932-33 अल्फाज हैं कि जिसमें एक दफा भी अलिफ नहीं आया, और आपको सुनकर अजीब शायद महसूस हो कि उस खुतबे का उन्वान भी अकीदा तौहीद है। मजबून भी मुश्किल, अल्फाज भी मुश्किल। कुछ मुद्दत गुजरी तो मौला अपनी अबा के अंदर अबा को रफू कर रहे थे, अली की अबा में जगह जगह जब वो चिर जाती थी तो उसको अपने हाथ से रफू करते, और एक दफा रफू नहीं हो रहा था मेरे मौला से, यानी इतना उसके अंदर उसकी उस जगह नहीं थी कि उसे रफू करें, तो दर्जी के पास ले गए। दर्जी ने कहा कि या अली इसमें जगह नहीं है कि इसे रफू करूं, तो हजरत ने फरमाया या अल्लाह मैंने इसे नहीं छोड़ा, इसने मुझे छोड़ा। सादगी, अंदाज़े ज़िंदगी, बैठे हुए अपनी अबा को रफू कर रहे हैं कि उन्हीं असहाब ने आवाज देकर कहा कि बगैर अलिफ का खिताब तो अली ने किया, मगर बगैर नुक्ते का खिताब बहुत मुश्किल है। मुस्कुराए फरमाया ये भी अली के लिए आसान है। 1000 कुछ अल्फाज का खुतबा गैर नुकत खुतबा, खुतबा गैर नुकत, मौला अली का खुतबा मशहूर है, इतने 1000 कुछ अल्फाज हैं उसमें अली मौला के, और फिलबदी बोलते रहे, ये नहीं कि कल सुनाऊंगा, ऐसे ही अली के लोग दीवाने नहीं है। नारा हैदरी,
ये अभी अभी मौला के फजाइल पढ़े नहीं गए, लिहाजा बाज लोगों के जहन में ख्याल है कि अली की बात कर रहे थे, किसी और की क्यों नहीं कर रहे थे। सबका मकाम बुलंद है लेकिन अली अली। गैर नुकत खुतबा मौला अली का 1000 कुछ अल्फाज, उसका उन्वान भी अकीदा तौहीद। जियो जियो तौहीद का मौजू अली बताएंगे के बला हद दिन वला जिद दिन वला निद दिन। मौला के अल्फाज क्या बात, अल्लाह अल्लाह की मारिफत में फरमाते हैं अल्लाह की कोई हद नहीं है, उसका कोई जिद नहीं है, उसका कोई निद नहीं है। ये रिदम वाले और मुकफ्फा जुमले हैं, और हर एक मौला के जुमले के ऊपर अगर मुझ जैसा छोटा सा हकीर तालिब इल्म भी बात करे तो मुझे एक वला बिला हद बिला हद दिन वला जिद दिन पर एक एक घंटा चाहिए। अल्लाह के बारे में कौन बताएगा, नबी बताएंगे या अली बताएंगे? नबी के बारे में अल्लाह बताएगा या अली बताएंगे? या अल्लाह तू बता के तेरा नबी कैसा है। आवाज आएगी कुरान तो पढ़ो, मैंने अपनी बात कभी की नहीं जब तक के नबी की ना की हो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। हर नबी का नाम लेकर बात करता है। मिसाल के तौर पे जनाब मोहसिन काजमी साहब यहाँ तशरीफ फरमाए, डॉक्टर साहब, मैं आवाज देकर कहूँ मोहसिन तो ये मोहब्बत में और अपनाइयत में तो मेरे और इनके दरमियान कोई रखना नहीं आएगा, मगर आम आदमी ये समझेगा कि इनमें अदब का पास नहीं है, अदब का लिहाज नहीं है, इन्होंने नाम लेकर पुकारा है। तवज्जो चाहूंगा, अल्लाह ने हर नबी का नाम लिया, या आदम या नूह या इब्राहिम या मूसा या ज़करिया या याहिया, मगर हमारे नबी का नाम ही नहीं लेता। वाह वाह, या अय्युहर रसूल या अय्युहन नबी। और अगर नाम भी लिया है तो नबी से नहीं कहा बल्कि हमसे कहा, वमा मोहम्मद रहा आहद मिन रिजालकुम, हमसे कह रहा है कि मेरा मोहम्मद नहीं है तुम में से किसी का बाबा, और अगर है तो वो रसूलुल्लाह है और खातमुन नबीयीन है। नबी से नहीं कह रहा, या मोहम्मद कह के बात नहीं कर रहा अल्लाह। बात अगर अल्लाह की तरफ से हो रही है तो वो अलकाबात के साथ, आपका प्यारा सा बच्चा, आपका पोता नवासा बेटा, 1-1.5 साल का बच्चा प्यारा, उसको आप गोद में उठाते हुए चलते फिरते कहते हैं मेरे लाल, मेरे दुलारे, मेरी आंखों की ठंडक जी, मेरे दिल का चैन। उसके ये इतने सारे 50 नाम थोड़ी हैं जो आप सुबह कुछ ले रहे हैं नाम, शाम कुछ ले रहे हैं नाम, तो उसका एक ही है। अल्लाह कभी कहता है या अय्युहल मुद्दम्मिल, या अय्युहल मुद्दस्सिर, ताहा, यासीन, जैसे लाड उठा रहा हूं ना, सलवात पढ़ लेना मोहम्मद वाले। अल्लाह बताएगा कि नबी का मकाम क्या है, या मौला अली से पूछेंगे, सिफलाना नबी अना या अमीर अल मोमिनीन काननी नरा या अमीर मोमिनीन, नबी हमें बताएं कि कैसे थे, और ऐसे बताएं जैसे हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। यानी मौला अली से नबी के शमाइल भी पूछ रहे हैं साहबे मुस्तफा, और खिताबत भी चाहते हैं, यानी ऐसे बताएं कोई हम अपनी आंखों से देख रहे हैं। फरमाया लिकुल उज्विन मौजदतिन, अल्लाह ने हर उज्व को, नबी के हर उज्व को एक मौजजा अता किया। भाई थोड़ा सा बात समझिएगा, बात मुंतकिल हो रही है। फरमाया मुए सर से लेके नाखून पातक अल्लाह ने मौजजे ही मौजजे रखे। जिसका बदन मौजजा हो उसकी जिंदगी क्या होगी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। अजीजो सरकार का वहां जाना कमाल था, मगर उससे बड़ा कमाल यहां रहना था। इससे बड़ा कमाल यह था कि आप यहां रहे। अल्लामा ज़ीशान हैदर जवादी मुझे याद आ रहे हैं, वो दो मिसरों में, नात के दो मिसरों में कहते हैं, एक शब का जिक्र क्या है जाने वाले अर्श पर, तेरी सारी जिंदगी मेराज ही मेराज। सुभान अल्लाह। और वहां जाना सरकार का, 100 से ज्यादा मेराज है तो अल्लामा मजलिसी ने लिखी है, 100 से ज्यादा मेराज है अल्लामा मजलिसी ने लिखी है कि नबी 100 से ज्यादा दफा मेराज पर गए। वो जिस मेराज का जिक्र कुरान में आया है वो ऑफिशियल सफर था।
वो प्रोटोकॉल के साथ, वरना जब चाहते थे चले जाते थे, जब दिल करता था चले जाते थे। ये यहाँ वाले थोड़े ही थे, ये तो वहां जाते थे जहां के थे। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और अजीजो यही कमाल मुस्तफा है कि जहां रहे वहां से असर नहीं लिया, वहां असर छोड़ा, वरना इंसान जहां रहता है वहां का असर लेता है। जी आप जरा रह के आ जाइए यूरोप में, 6 महीने रहकर आएंगे। हमारे बच्चे जब वापस आते हैं ना 2-4 साल के लिए जो पढ़ने जाते हैं, तो मुंह टेढ़ा टेढ़ा करके उर्दू बोलते हैं, तोतले हो के उर्दू बोलते हैं। भाई क्या हो गया तुम्हें? कहले वो अंग्रेजी में बोलते हैं ना, इसलिए अब यहाँ उर्दू बोलना मुश्किल हो रही है। तो तुमने जो 25 साल तक उर्दू बोली उसका असर कोई नहीं हुआ, 2 साल की अंग्रेजी का असर हो गया। मैं कोई 4-6 महीने तक मुफ्ती इनायत अली शाह अल्लाहुम्मा मकामहु बुजुर्ग आलिम दीन के साथ रहा, तो फिर 4 महीने उनके साथ रहा, तो 2 महीने तक मैं सराइकी में उर्दू बोलता था क्योंकि उनका लहजा सराइकी था। इतना असर मेरे ऊपर हुआ था। मिर्जा असदुल्ला गालिब दिल्ली में एक जगह से दूसरी जगह जा रहे थे, तांगा किया उन्होंने 1 रुपए आधे रुपए का, आधे रस्ते में उतर आए, कहने लगे भाई मैं तांगा बदल रहा हूँ तुम जाओ। उसने कहा जी अभी तो आपकी मंजिल नहीं आई, आप रस्ते में उतर गए, कह रहे वहां तक मेरी उर्दू खराब हो जाएगी। इंसान असर लेता है ना, इंसान माहौल का असर लेता है। तो ये माहौल का असर इंसान अगर ले ले तो फिर ये कमजोर इंसान है। अगर कोई माहौल से मुतासिर हो रहा है तो ये कमजोर है, या वो असर ज्यादा मजबूत है या ये कमजोर है। इकबाल ने तो हमें हल बता दिया कि किसी से असर न लेना। इकबाल जर्मनी पढ़ने गए, फ्रांस गए, कहां कहां गए मगरबी ममालिक में, जब वापस आए तो इकबाल ने कहा खीरा न कर सका उसे जलवे दानिश फरहंग। सुभान अल्लाह। मगरिब की चीजें जलवे जो है उन्होंने मुतासिर, खीरा न कर सका उसे जलवे दानिश फरहंग, सुरमा है जिसकी आंख का खाको खाके मदीना व नजफ। सुभान अल्लाह। नारे रिसालत नारे रिसालत नारा हैदरी। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। जिसने मदीना देख लिया हो, जिसने नजफ देख लिया हो, उसे फिर किसी और चीज से असर क्या लेना है। सरकार यहां रहे यहां असर छोड़ा, सरकार यहां रहे असर छोड़ा, सरकार ने असर लिया नहीं, असर लिया नहीं असर छोड़ा है। और जो असर छोड़ कर गए हैं उसी को इस्लाम कहा जाता है। एक एक सुन्नत एक एक अदा एक एक लम्हा एक एक अंदाज नबी का ये असर छोड़ कर जा रहे हैं। दुनिया में कोई इतनी बड़ी शख्सियत नहीं है जितना बड़ा वजूद सरकार का है। रूहानी एतबार से तो हमारे तसव्वुर से बालातर है, और मादी एतबार से आलम यह है कि जब मेराज पर गए, दुआ चाहूंगा सुन्नी उलमा इकराम से, जब मेराज पर गए तो एक ऐसी मंजिल पर पहुंचे कि जहां अब सिदरतुल मुंतहा और काबा कौसैन थी, तो ख्याल आया कि किसी से जूतियां उतरवाई थी मैं भी उतार दूं। तो आवाज़ कुदरत आई मेरे हबीब जूतियों समेत आओ। तो नबी जब जूतियों के साथ उस मंजिल पर पहुंचे तो उसे कुरान ने कहा वह हुआ बिल उफ़ुक़िल आला, मेरा नबी मेरा वो नबी सबसे बुलंद मकाम पे था। तो नबी सबसे बुलंद मकाम पर है जूतियों के साथ। तो मुझे कहने दीजिए सारी कायनात जिसकी जूतियों के नीचे हो, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, उसके लिए ये कौन कह रहा था कि ये हम जैसे हैं। अगर आपसे कोई कहे ना कि नबी हम जैसे हैं, तो उसे कहा करो कि पहले अपना चेहरा आईने में जाके देखो, तुम्हारी हैसियत है कि तुम ये बात करो। नबी हम जैसे, मौलाना कुरान ने कहा है कि तुम्हारी तरह बशर है, वो कह दिया अल्लाह ने जो कहा है। नबी का क्या हम जैसा है, हाथ हम जैसे, पैर हम जैसे, आंखें दो थी दो कान थे, तो मैं कह दूं कि शिमर तुम जैसा है। कह दूं कि नमरूद और फिरौन तुम जैसा है। अगर ऐसे बंदे को आप कहेंगे ना कि शिमर तुम जैसा है, तुम शिमर जैसे हो, तो नाराज हो जाएगा, कहेगा कहां शिमर का किरदार कहां है। तो यही तो समझा रहे हैं, कहां तुम कहां मुस्तफा।
तनी सवाला करा। और अजीजा ने ग्रामी अजीब सी बातें हैं, अजीब सी दास्तानें हैं, हम तो इस मौजू पर समझौता नहीं कर सकते। नबी अभी मेरे मौलाना फरमा रहे थे, नबी 40 साल के बाद नबी नहीं हुए, बल्कि जो बोले ना कि नबी 40 साल के बाद मुसलमान हुए हैं, माफ कीजिएगा नबी हुए हैं, उनसे कहिएगा कि तुम्हें आने में 40 साल देर लगी है। तुम देर से आए हो इसलिए ऐलान जब किया उन्होंने। हमारे वरना हमारे नबी तो उस वक्त भी नबी थे जब आदम आबू गिल की दरमियानी कैफियत था। कौन तो नबीयन व आदमो बैनल माए व तीन, ये शिया किताबों में, सुन्नी किताबों में कौन तो नबीयन व आदमो बैनल जसदे व रूह। अहले सुन्नत के यहाँ जो मतन है इस हदीस का वो कुछ मुख्तसर सब मुख्तलिफ है। बात वही है, मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम जसद और रूह की दरमियानी कैफियत थी। ये अहले सुन्नत की किताबों में, शिया मुतून के अंदर मैं उस वक्त भी नबी था जब आदम आबो गिल की दरमियानी कैफियत है। आदमो बैनल माए वत्तीन, आदम आबो गिल की दरमियानी कैफियत। मट्टी में पानी डालेंगे तो गिल बनेगी, सूखी मट्टी गिल नहीं कहलाती, वो खाक कहलाएगी, वो मिसाल के तौर पर मट्टी कहलाएगी, अर्ज का हिस्सा कहलाएगा, लेकिन जब उसमें पानी डालेंगे तो गिल। वो अभी इस कैफियत में थे कि वो उस वक्त भी नबी था। काना अलीयुन वलिया व आदम व बैन अल माए व तीन, और अली उस वक्त भी वली था जब आदम अभी बने नहीं। सुभान अल्लाह, नारे हैदरी। मौलाए कायनात को और नबी का किस्सा अलहदा है भाई। एक सलवात हदिया कर दे मोहम्मद वाले मोहम्मद। थक तो नहीं रहे मेरी बातों से आप? मुझे अंदाजा है बहुत देर से इबादत में मसरूफ हैं, बहुत ज्यादा वक्त नहीं लूंगा। मौला अली से पूछे, या अली बताइए नबी कैसे थे, तो आपने एक एक उज्व का मौजजा बयान फरमाया, एक एक उज्व का के नबी के आजा को क्या मौजजा अल्लाह ने अता किया। अच्छा देखिए, हर नबी का मौजजा और हमारे नबी का मौजजा मुख्तलिफ। तमाम नबियों के मौजजे और हमारे नबी के मौजजे में जिनसन हकीकतन फर्क है। सब नबियों के मौजजे फेल हुआ करते थे, और फेल वक्त का मोहताज होता है, जमाने का मोहताज होता है। हजरत मूसा का आसा जो उन्होंने नील पर मारा तो रास्ता बना, तो क्या अब तक रास्ता बना हुआ है? फेल था, जमाना तब्दील हुआ, वक्त बदला, तो मौजजा भी खत्म हो गया। हजरत मूसा ने उस आसा से चश्मे निकाले, 12 चश्मे निकाले, क्या वह भी नहीं निकले हुए? एक काम था, एक वक्त था, एक फेल था, फेल वक्त का मोहताज होता है, वक्त गुजरा, वो फेल भी खत्म हो गया। हजरत ईसा ने जिस मुर्दे को जिंदा किया था कि आज तक जिंदा है, 20 साल के बाद उसका भी इंतकाल हो गया, फेल है, वक्त का मोहताज। हजरत दाऊद लोहे को नरम कर देते थे, हजरत मसलन सुलेमान जानवरों की जबान और हवाओं के ऊपर हुकूमत रखते थे, वक्त है, फेल था, वक्त का मोहताज था, फेल मुकम्मल हुआ, वक्त गुजरा, वो फेल खत्म हो गया। ऐसा ही है, हमारे नबी का मौजदा फेल नहीं है, बल्कि अल्लामा नक्कन साहब का बड़ा हसीन जुमला है। नक्कन साहब फरमाते हैं, जो सारे नबियों के मौजदे थे वो हमारे नबी के मशगले थे। एक हजार से ज्यादा मौजज़े अल्लामा हिल्ली ने लिखे हैं नबी के, 1000 से ज्यादा सरकार के मौजज़े, मौला नबी के 1000 से ज्यादा मौजज़े, मगर वो सारे मौजज़े जो फेल की सूरत में है वो वक्त के मोहताज है। हमारे नबी का मौजज़ा वो मौजज़ा ही क्या है जो खत्म हो जाए? हमारे नबी का मौजज़ा फेल नहीं है, हमारे नबी का मौजज़ा कुरान है, इल्म। सुभान अल्लाह,
हमारे नबी का मौजजा इल्म है। इल्म इल्म तो मुसलसल अपना रंग दिखाएगा, और इल्म भी ऐसा जैसे कुरान कहा जाता है। मेरे बच्चों जवानों, कुरान पुराना नहीं होगा, इसलिए कि कुरान का अंदाज आफाकी है और फितरी है। बताइए मेरी और आपकी जिंदगी में और हमारे परदादा की जिंदगी में क्या फर्क आया है? यह मजमा अगर 200 साल पहले बैठा होता ना, कोई बगैर टोपी के नहीं बैठा होता, कोई बगैर पगड़ी के नहीं बैठा होता। अभी मेरे दादा, अपने दादा की तस्वीरें निकाल दीजिए, हमारे दादा बगैर पगड़ी के बाहर नहीं निकलते थे। ये जो लिबास आप पहने बैठे हैं, ये हमारे दादा परदादा नहीं पहनते थे। तो क्या बदला है? कपड़े बदले हैं ना, लिबास बदला है ना। जो हमारी दादियां, नानियां, बुआएं, दादाएं, वो जो हलवा खाना मीठा बनाती थी, वो आज की औरतों को बनाना नहीं आता। तो खाने बदल गए ना। मकानात पुराने आज आसारे कदीमा शुमार किए जाते हैं, जदीद मकान तो अभी आप देख लीजिए क्या बन रहे हैं, मकान बदल गए ना। सवारियां पहले घोड़े पर और ऊंट पर बैठते थे, आज 4 करोड़ की गाड़ी में बैठते हैं ना। सवारी बदली है ना, सवारी में बैठने वाला नहीं बदला। कपड़े बदले, कपड़े पहनने वाले नहीं बदले। मकान बदले हैं, मकान में रहने वाले नहीं बदले। खाने बदले हैं, खाना खाने वाले नहीं बदले। क्या चीजें बदली हैं? मादी चीजें बदली हैं। कुरान का उन्वान मादा ही नहीं। नबी के मौजजे की तारीफ कर रहा हूं। कुरान का उन्वान गाड़ियां हैं ही नहीं, कुरान का उन्वान खाने हैं ही नहीं। कुरान नहीं कहता कि चाइनीज डिशे खाओगे तो काफिर हो जाओगे। कुरान नहीं कहता कि हिंदुस्तानी कढ़ी और मिसाल के तौर पे नहारी खाओगे तो मुसलमान रहोगे। कुरान खानों से मुतालिक बात ही नहीं करता, गाड़ियों से मुतालिक बात ही नहीं करता। कुरान सवारियों से मुतालिक, कुरान घरों से मुतालिक बात ही नहीं करता। करता भी है तो ज़िमनन बात करता है। कुरान कहता ही नहीं है कि ये खाओ और ये ना खाओ। कुरान कहता है जो चाहो खाओ मगर हलाल खाओ। कुरान कहता है जो चाहो पहनो मगर हया बचाओ। बेहयाई मैं बर्दाश्त नहीं करूंगा। जो पहनना चाहते हो पहन लो मगर हया बचे। कुरान कहता है जिस गाड़ी में बैठना चाहो, अल्लाह अल्लाह और इस्लाम और कुरान कहता है जिस गाड़ी में बैठना चाहो, मफहूम अर्ज कर रहा हूं, मतलब हासिल कलाम मैं अर्ज कर रहा हूं, जिस गाड़ी में चाहो बैठ जाओ मगर पैदल चलने वाले को इंसान मानो। 10 करोड़ का मकान बना के रहो मगर झुग्गी में रहने वाले का एहतराम करो। कुरान का मजमून मादा नहीं है जो बदल जाता है, कुरान का मौजू इंसान है जो नहीं बदलता। हमारे परदादा के परदादा जैसे थे ऐसे ही हम हैं। अगर यकीन नहीं आ रहा तो देख लें हमारा बच्चा कैसा था। सैयदा ज़हरा फरमाती हैं, मुझे बच्चों की 5 खसलतें पसंद हैं। नबी के जमाने में, बीबी के जमाने में जो बच्चों की खसलतें थी ना, जो बीबी ने फरमाया मुझे खसलतें बच्चों की पसंद हैं, और 5 खसलतों का बीबी ज़हरा ने नाम भी दिया। आज का बच्चा भी वैसे ही है, बच्चा नहीं बदला। फरमाया अलावल इन्नहुम अलवाकून, मुझे अच्छे लगते हैं कि ये रोते ज्यादा है। तो बच्चे तो 1400 साल पहले वाले ही रोते थे, आज वाले भी रोते हैं, तो बच्चा कहां बदला? बच्चा कहां बदला? यजतमेउन अला तुराब, मुझे अच्छा लगता है ये मट्टी में बैठ जाते हैं। 1400 साल पुराना बच्चा भी मट्टी में बैठ जाता था, आज का बच्चा भी मट्टी में बैठ जाता है, बच्चा नहीं बदला। यामरून सुम्मा यखरेबून, ये मट्टी के खिलौने बनाते हैं, खेलने के बाद लात मार के तोड़ देते हैं। हाँ, मुमकिन है कोई कहे मौलाना आज तो बच्चे, हमारे वाले बच्चे तो मट्टी के खिलौने नहीं बनाते, तो क्या करते हैं आपके बच्चे? इलेक्ट्रॉनिक खिलौने, सेलों वाले खिलौने। तो वही बता दीजिए कि कौन से घर में 1 महीने से ज्यादा चलता है खिलौना। खिलौना बदला है, बच्चा नहीं बदला, बच्चे की आदत वही है। अभी बीवी फरमा रही है मुझे अच्छा लगता है, अल्लाह अकबर, ला यतखिरून अलगदिन, आज का काम ये कल पे नहीं छोड़ते। 1400 साल पहले वाला बच्चा भी ऐसे ही था, आज का बच्चा भी आज ही चाहिए, उसे यही चाहिए और अभी जाना है उसे पार्क। कितने ही कहते रहिए कि कल ले जाएंगे, वो कहता है जो तय कर लिया तो कल क्यों करेंगे आप, आज का काम कल क्यों करेंगे। फरमाती है मुझे 5वीं सिफत ये अच्छी लगती है कि यख्तसिमून बिगैर हिक्दिन, ये लड़ते हैं मगर दिलों में कीना नहीं रखते। तो क्या बच्चा बदला, क्या इंसान बदला?
इंसान नहीं बदला, मादा बदला है। लिहाजा कुरान आज भी इतना ही ताजा है जितना 1400 साल पहले था। तवज्जो कर लिया आपने। मौला अली बताएंगे कि नबी कैसे हैं, मुकम्मल कर रहा हूं अपने बयान को। मौला अली फरमाएंगे कि नबी कैसे हैं, फरमाया या अली बताइए नबी के फजाइल शमाइल। तो एक एक चीज की आपने कैफियत को बयान फरमाया। कोई मेरी बात तकरारी लगे तो मुझे माफ कीजिएगा, सोशल मीडिया का दौर है, बहुत अच्छी बातों को तकरार करता हूं। फरमाया बताए सरकार का हुलिया मुबारक कैसा था। फरमाया चेहरा ऐसा था कि जैसे 14वीं का चांद भी शर्मिंदा हो जाए। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह वाह वाह। फरमाया सरकार के नाखून मुबारक से अगर तराश लिए जाएं तो नूर निकलता था। मौला अली से पूछा नाक मुबारक कैसी थी सरकार की। हजरत फरमाया अनफहु लम यशुम राइहतल करीहा, नबी की नाक मुबारक कभी बदबू सूंघती नहीं थी। नबी को बदबू ही नहीं आती थी। थक तो नहीं रहे मेरी बातों से? दो चार बिस्मिल्लाह कह रहे हैं, क्या करो। नबी की पारा से नबी की नाक मुबारक को बदबू नहीं आती थी। बदबू नजासत से नशत या गंदगी से नशत लेती है। बदबू की असालत और असास नजासत है, ये गंदगी है। हर गंदगी नजिस नहीं होती, इसलिए मैंने अलहदा बोला है। बदबू या गंदगी से निकलती है या बदबू नजासत से निकलती है। जिसके हाथ तहारत ही तहारत हो उसके करीब नजासत आती ना हो तो बदबू भी उनको करीब नहीं आती थी। सीरत मुस्तफा का हसीन बाब है। मैं एक साहब के यहाँ खाना खा के आया तो एक साहब कहने लगे आप उनके यहाँ खाना खाने गए थे, तस्वीरें वायरल हुई भी, आप गए थे क्या उनके यहाँ? मैंने कहा जी गया था। कहने वो तो रिश्वत लेते हैं, वो तो रिश्वत खो रहे हैं, आप खाना खा के आ गए। मैंने कहा तनख्वाह भी लेते हैं या नहीं? कहने हाँ तनख्वाह तो 1,00,000 रुपए है, 4,00,000 उनके घर का खर्चा है। तो मैंने कहा मैं तनख्वाह के पैसों से खाना खा के आया हूँ, तुम्हें लोगों की बुराइयां ही नजर आती है बस। भाई हलाल का पैसा भी तो होगा। अगर मेरी कौम यानी सुन्नी शिया हम सब मुसलमान एक फार्मूले पर एक साल मिलकर अमल कर लें, जो सदियों से बिगाड़ है ना वो एक साल में ठीक हो सकता है। जो सदियों का बिगाड़ है वो एक साल में ठीक हो सकता है अगर हम उसमें अमल कर लें। और वो क्या है अमल, क्या करने की चीज है? वो ये है कि सिर्फ मुसबत चीजें देखिए, मनफी चीजें ना देखिए। अच्छा अच्छा देखिए, बुरा देखिए ही नहीं। हमें बुरा नजर ही नहीं आता, हमें तो वो आंख काम करती है जो अच्छा देखती हो। हमारी वो आंख देखती नहीं है जिसे बुरा नजर आए। अगर अच्छा अच्छा देखना शुरू कर देना, बुराइयों को नजरअंदाज कर दें तो बुराइयों को गलबा हो जाएगा, और फिर बुराइयों माफ कीजिएगा अच्छाइयों का गलबा हो जाएगा, और अच्छाइयों का गलबा खुद ब खुद बुराइयों को खत्म कर देगा। यानी बुराइयों को खत्म करने की कोशिशें करें या अच्छाइयों के फरोग की कोशिश करें, कौन सा काम आसान है? बोलिए थोड़ा बात कीजिए। हम बुराइयों के खात्मे की कोशिश करें ये ज्यादा आसान है या अच्छाइयों को आम करने की कोशिश करें? अच्छाइयों को आम अगर करेंगे तो खुद ब खुद बुराइयों का खात्मा हो जाएगा। और इसका फार्मूला नबी का दिया हुआ यह है। मौला अली फरमाते हैं कि नबी की नाक मुबारक कभी बदबू सूंघती नहीं थी। भाई फला आपके दोस्त में कोई अच्छाई भी होगी, फला आपके भाई में कोई अच्छाई भी होगी, सुन्नियों से कह रहा हूं शियों में कोई अच्छाई भी होगी, शियों से कह रहा हूं सुन्नियों में कोई अच्छाई भी होगी, बस जो अच्छाई है उसे याद करो, बुराइयों को छोड़ दो। सलावत पढ़ लें मोहम्मद व आले मोहम्मद। या
اللہ ہمارے بولنے بیٹھنے کو عبادت شمار فرما، اس مجمع پر اس آبادی پر اپنا کرم نازل فرما، رحمتیں برکتیں نازل فرما، رزق میں عزت میں اضافہ فرما، امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما، قادیان کے رزق میں اضافے کے لیے اور جناب علی حسین مرزا فرزند مرزا مہدی حسین ان کی صحت و سلامتی کے لیے، علماء کرام سنی اور شیعہ، آبدی صاحب کی بیٹی کی شفا کے لیے، آپ سب کی حاجات کی برابری کے لیے نبی اور آل نبی پر بلند تر صلوات۔